इस दादी के पास एक बड़ी मुर्गी होती है। मुर्गी हर रोज बहुत सारे अंडों को देती है और दादी उन्हीं अंडों को बेचने बाजार जाती है। फिर दादी अंडों को बेचकर बहुत सारे पैसे कमा लेती हैं और एक नया ट्रैक्टर को खरीद लेती है। अब दादी के पास ट्रैक्टर हो जाता है, लेकिन एक दिन दादी और मुर्गी बाजार जा रहे होते हैं। तभी ट्रैक्टर से कार टकरा जाती है और दादी मर जाती है। मुर्गी यह सब देखकर बहुत रोने लगती है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।